आप सोच रहे हो कि ये और ये साउंड इफेक्ट डालते कैसे हैं? तो लेट मी टीच यू। इसके लिए आपको InShot एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। म्यूजिक वाले सेक्शन में जाकर इफेक्ट चूज करना है और आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप यूज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग ये इतना ही ईजी था। लो, बन गए आप भी एडिटर। फॉलो कर लो। आई विल सी इन द नेक्स्ट वीडियो।